बदलते वेदर की वजह से आपको बार बार कफ और कोल्ड का प्रॉब्लम हो रहा है, गले में खराश हो रही है, गले में पानी पीते समय या खाना खाते समय दर्द हो रहा है, जिसकी वजह से आप एंटीबायोटिक्स या स्टेरॉइड ले रहे हैं, तो आप उसके लिए होम्योपैथिक हैप्रो कंपनी का कफ क्योर सायरप 1-1 चम्मच सुबह दोपहर शाम लीजिए। आपकी कितनी भी पुरानी खांसी है, आपको विदिन 15 मिनट उसमें रिलीफ मिलेगा। तो आप इसे सुबह दोपहर और शाम 1-1 चम्मच लीजिए और 1 घंटे तक पानी नहीं पिए। आप देखेंगे कि आपको 2 से 3 दिन के अंदर ही बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा और आपको ये प्रॉब्लम बार बार भी नहीं होगा। अधिक जानकारी के लिए आप क्लिनिक ज़रूर विजिट करें।